रिप्लाई ही नहीं आए इतने दिन हो गए अप्लाई किए हुए तो चलें थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूँ सबसे पहले तो जो ज़रूरी चीज़ है बी एस इंटी रूट ऑप्शन के ज़रिए वो थोड़ा सा बता दूँ आपको कि पाँचवें सेमेस्टर का मतलब ये होता है कि आपने बी ए बी एस सी या एसोसिएट डिग्री की हुई है इवन कि अगर बी एस भी किया हुआ है तब भी आप बी एस के पाँचवें सेमेस्टर के लिए अप्लाई कर देते हैं और उसके बाद कमेटी जो है वो देखती है कि एग्जैम्शन कितनी मिलनी एग्जैम्शन का मतलब ये है कि आया उस को जो आपने पहले डिग्री की हुई है उसकी बेस के ऊपर नेक्स्ट में से कितने सब्जेक्ट जो है, वो आपके एग्जाम किए जाएंगे और बाकी जो कितने हैं बचेंगे वो सारे के सारे जो आपको मजीद पढ़ने पड़ेंगे और मिनिमम रेजिडेंट टाइम शेल नॉट बी लेस टू यानी कम से कम तो दो साल होते ही होते हैं इससे ज्यादा जो है वो डिटरमाइन किया जाएगा एक की तरफ से और इसको लगता है टाइम अब मुख्तलफ़ डिग्रीज़ में लोग अप्लाई करते हैं और इसके साथ ये होता है कि फ़र्ज़ करें एक बंदे ने बी एस डी एस कम्प्यूटर साइंस में अप्लाई किया है और उसके बाद उसने क्या किया क्या, क्या? आ, उसने जो है ना वो किया हुआ था अपना सिंपल बी ए यानी एलिजिबिलिटी तो ये है कि उसने प्री इंजीनियरिंग की हो सही तरह से आ, और उसके बाद उसने डबल कंप्यूटर फिजिक्स पढ़ा हो आगे बीएससी में तो उसके लिए कोर्स एग्जामेशन का जो हिसाब किताब लगाना है ज़रा वो ज़रा जल्दी हो जाता है लेकिन उसने किया हुआ सिम्पल एफ ए और उसके बाद फिर वो आगे उसने बी कॉम किया या सिंपल बी ए किया हुआ है तो अब उसके उसके लिए जो एग्जामेशन का हिसाब किताब लगाना ना वो थो, थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है और जो सबसे ज़्यादा टाइम लगता है वो आता है फैकल्टी ऑफ सी एस में जो फैकल्टी ऑफ सी एस और आई टी है इसमें सबसे ज़्यादा एग्जामेशन के लिए टाइम मिलता है और बाकी जो है वो इंग्लिश वालों का जल्दी आ जाता है यानी ज्यादा से ज्यादा दस से पंद्रह दिन यानी दो हफ्ते तो उनको भी लग जाते हैं तो इसलिए अगर किसी ने भी इन प्रोग्रामों में या किसी में भी अप्लाई किया हुआ है और अब तक उनको वो नहीं आई जो कोर्स एग्जामेशन की मेल थी उस मेल का मतलब होता है कि उसमें बताया जाता है कि आप आगे कितना अब आपका टाइम लगने वाला है उसके बाद दाखिला फीस आती है अब जिन्होंने आज अप्लाई करना है या उसके बाद भी करना है क्योंकि इसकी डेट कभी मज़ीद एक्सटेंड होगी और वो चलेगी छब्बीस मार्च तक तो वो अंदाजा करें कि जिन लोगों ने आखिर छब्बीस मार्च को अप्लाई करना है उनका भी एडमिशन होना है और जिन्होंने जनवरी में अप्लाई कर दिया था लास्ट दिनों में वो उनका भी एडमिशन होना है और सब का ही एडमिशन हो जाना है इसको लगता है टाइम इसलिए जब आप अप्लाई कर देते हैं तो फिर तसल्ली के साथ उसका वेट करें और ऐसा नहीं है कि कोई भी एप्लीकेशन रिजेक्ट होगी रिजेक्ट होने की वजूहत ये हो सकती है कि आपने डॉक्यूमेंट्स सही तरीके से ना लगाए हों और आपको बार बार कहा जाए याद रखें जब तक आपको आपकी जो डेट है ना यूनिवर्सिटी की खत्म नहीं होती है एडमिशन की तब तक वो आपको टाइम देते हैं इवन के कोई डॉक्यूमेंट्स मिसिंग है तो वो भी अपलोड करने का यहाँ पे देखें आ, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी अपलिकेशन तो यहाँ पे मैंने एक मेल की मुझे मेल आ गई कि आपकी एक एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है उसके बाद जो मेल आई नेक्स्ट उन्होंने कहा जी आपके डॉक्यूमेंट्स फला फला जो है वो रीडेबल नहीं है वो अपलोड करें ठीक है तो इस तरह चलता है इसी तरह ईमेल मजीद जो है एग्जामिशन की आनी होती है और हो सकता है कि इनबॉक्स में वो ना आए और इवन यहाँ पर चली जाए कि वो स्पैम फोल्डर के अंदर भी जा सकती है ठीक है तो ये स्पैम फोल्डर होता है ये बिल्कुल नीचे होता है इसी तरह आप थोड़ा सा इसको स्क्रोल करेंगे तो इनबॉक्स आ जाता है यहाँ पे देखें ना तो जगह थोड़ी सी होती है वो तो थोड़ा सा एक एरो सा बन जाता है उसको आप क्लिक करते हैं तो स्पैम फोल्डर बाकी जो आइकन होते हैं जीमेल के अंदर वो भी ओपन हो जाते हैं तो ये सारे के सारे इसी तरह होना है टाइम लगना है लेकिन ऐसा नहीं है कि एडमिशन नहीं होगा एडमिशन जिसने भी अप्लाई कर दिया उसका हो जाएगा तो इसलिए तसली रखें जिन लोगों ने भी अप्लाई किया हुआ है पांचवें सेमेस्टर के लिए वो पैनिक ना हो परेशान ना हो कि अभी तक हुआ नहीं है तो पता नहीं होगा कि नहीं होगा सबका हो जाएगा हम ये चीजें देख रहे हैं पिछले कई सालों से ठीक है और दाखला भी करते हैं हम कैंपस एक चला रहे हैं और हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं बहुत सारे ठीक है हमने सबका ही देखना होता है तो इसलिए पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है तसली रखें आपका दाखिला ज़रूर हो जाएगा डॉक्यूमेंट्स प्रॉपरली आपके अपलोड होने चाहिए इसमें और कोई भी मसला है मसले से मुराद ये है कि मैं प्रेफ़र करता हूँ कि आप कहीं पर भी हैं पाकिस्तान से तो अगर आप दाखिला लेना चाहते हैं वर्चुअल यूनिवर्सिटी में तो आएँ हमारे साथ ज्वाइन करें हमारे कैंपस के ज़रिए करवाएं अपना दाखिला तो हम इनशाला आपको गाइड करते रहेंगे क्योंकि एक लिमिटेड स्टाफ होता है तो हर स्टूडेंट्स को या यूँ समझ लें कि जितने भी स्टूडेंट्स आ, लेंगे एडमिशन तो सबके के लिए आ, अवेलेबल होना मुश्किल हो जाता है तो इसलिए जो हमारे साथ अटैच होंगे उनके लिए हम हंड्रेड परसेंट अवेलेबल हैं और जो आ, वैसे हेल्प लेना चाहते हैं उनके लिए फिर थोड़ा सा टाइम प्रेफरस जो होता है प्रेफरेंस वो मैं पहले अपने हमारे स्टूडेंट्स हो जाते हैं और फिर उनकी बारी आती है तो कोशिश होती है कि सबका ही आ, मसला जो है वो हल कर दिया जाए जितना भी हो सकता है तो इसलिए अगर आपने दाखिला लेना है तो फिर आप रहा करें हमारे साथ डॉक्यूमेंट्स आप सेंड कर दें और बाकी जो पाँचवें सेमेस्टर की फीस वगैरह है वो हमारे चैनल के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूँ और उसमें सारी चीज़ें बताई हुई हैं और बाकी रह जाती है असल सवाल कि जी कितना टाइम लगना है और टाइम वाली जो बात है वो कोई कैंपस आपको बरह रास्ता नहीं बता सकता ना वो इसके लिए एलिजिबल होता है सारी एप्लीकेशन चली जानी है जो फैसला है और किस को करना किस तरीके से करना है कीपिंग इन व्यू डेफिशंसी इफ एनी मतलब अगर सब्जेक्ट कुछ जरूरी है उसमें नहीं पड़े हुए पहले तो वो उसको देख के और बाकी जो है उसका जो सब्जेक्ट उसने पीछे पढ़े हैं उस हिसाब से देखा जाएगा और टाइम बता दिया जाता है और आपको कोर्स एग्जामेशन की मेल आ जाती है और फिर आप उस हिसाब से आगे कंटिन्यू कर लेते हैं और कोर्स एग्जामेशन की मेल किस तरह की होती है इस तरह की होती है ये यहाँ पे पूरे के सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं और वो आ, बाकी सारा कुछ भी ऊपर बताया हुआ है ये सारी चीजें कितने टोटल इस डिग्री में क्रेडिट आवर्स हैं इतने आपको एग्जाम कर रहे हैं ये ये वाले सब्जेक्ट्स माइनस हो रहे हैं और बाकी आपको इतने पढ़ने पड़ेंगे इस तरह की कोर्स एग्जामेशन की मेल होती है तो चलें वीडियो यहाँ पे ख़त्म कर रहे हैं होपफुली काफ़ी सारे लोगों को इस चीज़ की तसल्ली हो जाएगी कि जिस जिसने अप्लाई किया हो अभी तक कोई मेल वगैरह नहीं आई तो कोई टेंशन वाली बात नहीं इन शाला दाखला हो जाएगा आपका भी ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़